सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो में बात करने वाले Vivo i400 Pro 5G के फ़ोन में यहाँ पे वॉल्यूम कम आ रहा है, आवाज़ को बढ़ाना चाहते हो तो कैसे बढ़ाओगे इस वीडियो में लाइक करो बताएंगे। अगर साउंड प्रॉब्लम हो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताएंगे। तो सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग को यहाँ ओपन करना, तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होता है। आपको थोड़ा ऊपर की तरफ स्क्रॉल कर लेना। जो ऊपर स्क्रॉल करते हो तो यहाँ पे देखने मिलेगा साउंड एंड वॉल्यूम का ऑप्शन। इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना। जब आप इस पर क्लिक करते हो तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस होता है। इसके बाद यहाँ नीचे देखने को मिलता है ऑडियो वाला ऑप्शन जो है ये बंद होगा, इसको ऑन कर देना। ऑन करोगे तो यहाँ पे 150 वॉल्यूम बढ़ेगा। फिलहाल मैं एक बार सैंपल के लिए आपको बंद करके बताता हूँ। जैसे यहाँ पे 100% वॉल्यूम बढ़ता है, जैसे इसको हम ऑन कर देते हैं यहाँ ऊपर देख सकते हैं 150 वॉल्यूम का आवाज़ बढ़ जाएगा। इसके बाद यहाँ से अलार्म का आवाज़ बढ़ाना चाहते हो, नोटिफिकेशन रिंगटोन यहाँ से आवाज़ बढ़ा सकते हो अगर कम हो तो। हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।